फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज के इस वीडियो में बात करते हैं कफ की। कई लोगों का कफ जल्दी से ठीक नहीं होता और काफ़ी दिनों तक बना रहता है, परेशान हो जाते हैं। सभी दवाइयों को लेने के बावजूद कफ से निजात नहीं मिल पाती। इस छोटे से वीडियो में कुछ काम की बात आपको समझ में आएगी। वीडियो यहाँ से लेकर के अंत तक देखना पड़ेगा। मेडिसिन कैसे लिया जाए उसको भी समझते हैं। तो देखिए, अगर हम लोग सिंपल कफ की बात करें तो होम्योपैथी में कफ को स्ट्रोक में डिवाइड किया गया है। सिंगल स्ट्रोक, डबल स्ट्रोक, ट्रिपल स्ट्रोक। अगर ऐसा इंडिकेशन है तब हर एक स्ट्रोक के टाइप के लिए अलग मेडिसिन है, और लगातार आ रही है, लेटने के बाद बढ़ जा रही है तो उसके लिए अलग मेडिसिन है। तो आज इस वीडियो में कुल 4 मेडिसिन की बात करेंगे और उनके क्लियर इंडिकेशन के बारे में बात करेंगे ताकि आपको समझ में आ जाए और एक डोज लेने के बाद कफ में आराम मिल जाए। तो देखिए, अगर सिंगल स्ट्रोक में आती है, सिंगल स्ट्रोक में यानी जैसे यहां से स्टार्ट हुआ बस ऐसे है, फिर अब थोड़ी देर बाद आएगा, 10 मिनट बाद, 5 मिनट बाद, इस तरह से आएगा जैसे इस तरह से, तो सिंगल स्ट्रोक में होता है। तो इसके लिए मेडिसिन है कैलकेरिया कार। कैलकेरिया का 200 का, और इसको 4 बूंद एक दिन में एक बार रिपीट नहीं करना है। रिपीट कर देंगे तो और ज्यादा टाइम लग जाएगा ठीक होने में। होम्योपैथी सिंगल डोज में कैसे बेहतरीन तरीके से काम करती है आप इसको अंदाजा लगा सकते हैं। तो कैलकेरिया कार एक स्ट्रोक में आती है, और अगर इस तरह से 2 स्ट्रोक में आती है, यानी पहला तेजी से, उसके बाद वाला थोड़ा सा धीमे से आती है, तो इसको 2 स्ट्रोक में बोलते हैं। तो इसके लिए मेडिसिन है मर्कसॉल 30 पावर की। इसको भी 4 बूंद लीजिए, एक दिन में सिर्फ एक बार, मॉर्निंग में लीजिए खाली पेट। तो सिंगल स्ट्रोक में कैलकेरिया कार, डबल स्ट्रोक में मर्कसॉल, और ट्रिपल स्ट्रोक में आता है तो उसके लिए अलग मेडिसिन है। ट्रिपल स्ट्रोक में जैसे इस तरह से ऐसे आता है, फिर इस तरह से, फिर इस तरह से। तो ट्रिपल स्ट्रोक में आता है तो इसके लिए मेडिसिन होती है स्टेनोमेट, स्टेनोमेटालिकम 30 पावर की लीजिए, या फिर क्यूप्रमेट 30 पावर की, कोई एक लीजिए। अगर एक से आराम न हो तब दूसरा लीजिएगा। तो इसकी 4 बूंद सुबह मॉर्निंग में लीजिए। तो इन तीनों मेडिसिन से सिंगल स्ट्रोक वाला, डबल स्ट्रोक वाला और ट्रिपल स्ट्रोक वाले कफ से निजात पाई जा सकती है। और कुछ लोगों को लगातार खांसी आती रहती है, और खास तौर से जब बिस्तर पर लेट जाते हैं, तो बिस्तर पर लेटते हैं तो खांसी बढ़ जाती है, और ऐसा प्रतीत होता है कि गले में कुछ फंसा सा हुआ है, यानी हुपिंग कफ जैसा। तेजी से खांसी आती है, खांसते खांसते उल्टी जैसा हो जाता है, और यहाँ पे हमेशा लगता है कि कुछ फंसा सा हुआ है, और उसी को निकालने के लिए इरिटेशन होता है, टिकलिंग होती रहती है, और वो टिकलिंग बढ़ जाती है जब बिस्तर पर लेट जाते हैं। खासतौर से रात को 12 बजे के बाद खांसी बढ़ जाती है, खांसते खांसते उल्टी हो जाती है। तो ऐसे लोगों के लिए यहाँ पे मेडिसिन के डिस्क्रिप्शन की बात करते हैं। इंक्रीज्ड लाइंग डाउन आफ्टर मिडनाइट, यानी बिस्तर पर लेट जाते हैं तब कफ खांसी बढ़ जाती है, और रात के 12 बजे के बाद उसकी इंटेंसिटी और ज्यादा हो जाती है। और सेंसेशन ऑफ फीवर इन लैरिंग्स, जैसे यहाँ पे लगता है कि कुछ फंसा सा हुआ है, वो निकल ही नहीं रहा है, इरिटेट करता रहता है। कॉन्स्ट्रिक्शन एंड क्राउलिंग इन लैरिंग्स, जैसे वहां पे गुदगुदाहट से होने लगती है। पानी पीते हैं तो थोड़ी देर के लिए रिलैक्स मिल जाता है, उसके बाद फिर वही स्थिति कि यहाँ पे सेंसेशन कि कुछ फंसा हुआ है और खांसी आती रहती है। मिनट गन कफ, यानी एक एक मिनट पे कफ आती रहती है, टिकलिंग होती रहती है, खांसी आती रहती है। और डीप साउंडिंग हॉर्स बार्किंग कफ, छाती से आवाज जैसी आती है कि उसमें म्यूकस भरा हुआ है, गड़गड़ाहट की आवाज आती है। और ड्यूरिंग कफ वोमिटिंग ऑफ वाटर,
जब खांसी के समय वाटर की यानी पानी जैसा मटेरियल कुछ निकल जाता है, वोमिटिंग हो जाती है, और कभी कभार इंटेंसिटी ज्यादा होने पर ब्लीडिंग हो जाती है। म्यूकस एंड ऑफन ब्लीडिंग फ्रॉम नोज, नाक से स्राव सा निकलता रहता है, और इंटेंसिटी ज्यादा होने पर नाक की जो अंदर की जो आर्टरी वेन्स हैं वो फट सकती हैं, तो ब्लड भी आ सकता है। तो अगर ऐसी स्थिति है तो होम्योपैथी की बेहतरीन दवा ड्रोसरा लेना पड़ेगा आपको। ड्रोसरा रोटेंडिफोलिया 30 पोटेंसी 4 बूंद केवल एक बार। सिर्फ एक बार लेना है। रिपीट करने से पहले डोज का इम्पैक्ट कम हो जाएगा और इवन कुछ नुकसान भी कर सकती है। तो इसको सिंगल डोज लें, एक डोज सिर्फ एक बार, रिपीट नहीं किया जाता इसको। हेनीमैन मास्टर ऑफ होम्योपैथी उन्होंने लिखा है अपनी बुक में कि इसको रिपीट नहीं करना है। रिपीट करेंगे तो पहले डोज का जो लाभदायक प्रभाव था शरीर पर वो नुकसानदेह में बदल जाएगा और नुकसान भी हो सकता है। तो इस तरह से कफ से निजात पाई जा सकती है। और अगर कुछ भी नहीं समझ में आ रहा तो एक सिरप है, स्टोबल सिरप होम्योपैथी का, ये स्टोबल सिरप ले लीजिए। इसका एक ढक्कन 1 कप पानी में घोल के, 1 कप गर्म पानी में घोल के चाय जैसा धीरे धीरे पीजिए, एक एक घूंट पीजिए। काफी बेहतर है स्टोबल सिरप। कोरोना जब हुआ था तो कई लोगों की दिक्कत, खांसी ठीक ही नहीं हो रही थी, इसने काफी लोगों को निजात दिलाई है। तो इस तरह से इस छोटे से वीडियो में काम की बात समझ में आई तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल अपना है तो सब्सक्राइब भी कर दें और शेयर भी कर दें, किसी को लाभ हो जाएगा आपके शेयर करने से। तो आपने पूरा वीडियो देखा, थैंक यू।